हाँ भैया, कैसी चल रही गाड़ी? क्या करा इसमें आपने? अभी बताना, पहले साउंड सुना देते हैं। देना एक्सीलेटर। क्या क्या किया इसमें? इसका हेड रिपेयर हुआ है, हेड की गाइड है, सील है, सीट है, उसकी रिंग नए पड़े हैं इसके। गाड़ी के साउंड चेक करो आप। ये मॉडल कौन सा है? 1999। 99।